देखो किसी तरह मेरी गरीबी के 1 हफ्ते और बीत गए और जैसा कि तुम्हारे भाई ने वादा किया था कि मैं आम आदमी की गाड़ियों को नहीं चोरी करूंगा, इसलिए मैंने इसका भी सोल्यूशन निकाल लिया है कि आज के बाद मैं सिर्फ और सिर्फ पुलिस वालों की गाड़ियों को चोरी करूंगा। तुम्हारे सीने में गोली मारूंगा, घबराओ मत। और इसी आइडिया को मद्देनजर रखते हुए मैं पुलिस स्टेशन जाने लगता हूँ और सुना है भाई पुलिस वालों ने न्यू हेलीकॉप्टर लिया है, तो क्यों ना सबसे पहले उसी को चाप दिया जाए, क्या बोलते हो? शाबाश बेटा। लेकिन भाई इनकी सिक्योरिटी तो काफी ज्यादा टाइट है, लेकिन मैं किसी तरह पीछे वाले रास्ते से वहाँ पर पहुँच जाता हूँ और मैं मौका पाते ही टेरेस पे जाने लगता हूँ। लेकिन मेरे भाइयों, आज के तुम लोग मेरे को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हो, इसे जल्दी से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो यार। क्या क्या बार बार बुलवाते रहते हो। और ये क्या भाई, डायनासोर का स्टैचू, मैं इससे डरने वाला हूँ क्या? ये लो, बाकी तुम टुकुर टुकुर देखना बंद करो, मुझे पता है मेरी चोरी करते ही तुम लोग कंप्लेन कर